ये है 750 ग्राम का चिकन जो हमने अच्छी तरह से धो लिया है और हम इसे मैरिनेट करेंगे। ये है अदरक, लहसुन और एक मिर्च लेके मैंने पीस ली थी। ये है 3 प्याज जो मैंने लंबे लंबे काट ली है और ये भी 3 है टमाटर जो इसे भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। हमने खड़े मसालों में 3 तेज पत्ता लिया है और 3-4 टुकड़ा दालचीनी है और इलायची और ये काली मिर्च। और सूखे मसालों में हमने लिए हैं, ये है गरम मसाला 1.5 चम्मच ली है, ये कश्मीरी लाल मिर्च है 2 चम्मच ली है और धनिया पाउडर 2.5 चम्मच ली है और जीरा पाउडर 1 चम्मच लिया है। हल्दी पाउडर हमने आधी चम्मच ली है। चलिए हम अभी मैरिनेट करते हैं। सबसे पहले जाएगा अदरक, लहसुन और मिर्च का पेस्ट जो हमने बना ली है। उसके बाद सूखे मसाले। अब हम खड़ा मसाला डाल देंगे और इसे सब कुछ को मिला लें अच्छी तरह से। और इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके छोड़ देंगे। हमने 2 चम्मच तेल दे देंगे और इसे फिर से मिलाएंगे। और फिर नींबू हम निचोड़ लेंगे। इसे 30 मिनट के लिए ढक के रख देते। 30 मिनट हो चुके हैं। हमने नमक डालना भूल गया था इसलिए अभी डालेंगे। आप मैरिनेट करते समय ही नमक डाल दें। हमने एक मिट्टी का बर्तन लिया है, उसमें तेल हमने 3 चम्मच दे दी है और उस तेल को अच्छी तरह से फैला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने प्याज काट के रखी थी उसे डाल देंगे। उसके बाद में हम टमाटर डाल देंगे जो हमने काट के रखा था। उसके बाद उसे थोड़ा फैला लेंगे और उसके बाद में जो हमने मैरिनेट करके छोड़ा था चिकन उसे हमने उसके ऊपर डाल देना है। सारी चीज़ें हम डाल दी है। उसके बाद में हम धनिया काट लिए हैं उसके ऊपर में हम डाल देते हैं। गैस का फ्लेम लो रखें
अभी हम इसे अच्छी तरह से ढक लेंगे। उसके बाद में 40 मिनट के लिए हम ढक के पकाएंगे और बीच बीच में चला भी लेंगे। हमने बीच में इसे चला लिया था और आप देख सकते हैं कैसे दिख रहा है। अब हम इसे चेक करते हैं हुआ है या नहीं। आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से हो चुका है। ये अच्छी तरह से पक चुका है, लेकिन इसका जो है ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा है, तो हमें थोड़ा कम ग्रेवी चाहिए। तो हम इसे और थोड़ी देर ढक्कन खोल के पका लेंगे ताकि इसका ग्रेवी वो थोड़ा कम हो जाए। अब हम इसे पका लिए हैं और आप देख सकते हो इसका कलर जो है कितना प्यारा, कितना अच्छा दिख रहा है। इसका कलर ही नहीं बल्कि ये चिकन भी बहुत अच्छा लग रहा है। मेरे को तो बहुत अच्छा लग रहा है। मिट्टी का बर्तन में कुकिंग करने से जो फ्लेवर आता है उसका टेस्ट ही कुछ और है। आप इस रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर